आज के वीडियो में आपको हंसिका मोतवानी की मेहंदी सेरेमनी के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि फेमस एक्ट्रेस हंसिका शादी के खूबसूरत बंधन में बंधने वाली हैं। हंसिका की प्री वेडिंग फेस्टिविटीज काफी दिनों से स्टार्ट हैं, जिसका स्टार्ट उन्होंने मुंबई में माता की चौकी से किया। इसके साथ हंसिका को अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ ग्रीस जाते हुए देखा गया, जहां पर उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ अपना बैचलर पार्टी इंजॉय की। हंसिका ने बहुत ही क्यूट वीडियो शेयर की, जिसमें देखा जा सकता है कि वो और उनकी फ्रेंड्स ब्राइड्समेड्स सब इस दिन को बहुत इंजॉय कर रही हैं और उन्होंने पार्टी की, क्लब्स में डांस किया, ड्रंक किया, स्विमिंग की और साथ में इस दिन को खूब इंजॉय किया। और अब हंसिका मोतवानी जोधपुर पहुंच चुकी हैं, जहां पर उनकी शादी की फेस्टिविटी स्टार्ट हो चुकी हैं और उनकी मेहंदी सेरेमनी हुई। मेहंदी सेरेमनी की पिक्चर्स और वीडियो सामने आ रही हैं, जिनमें हंसिका का ब्राइड ग्लो आप सब देख सकते हैं। हंसिका कितनी खुशी लग रही हैं और उनके चेहरे पर कितनी खुशी का ग्लो है, ये सबको नजर आ रहा है। हंसिका ने अपनी मेहंदी के लिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही प्यारा सा टाई एंड डाई का ऑरेंज कलर का ड्रेस पहन रखा था और साथ में उन्होंने सिल्वर झुमकीस पहन रखी थी। उनकी ये सिंपल लुक भी क्या क्यामत ढा रही है और वो वाकई ही बहुत खुश और बहुत ही ज़्यादा ग्लो कर रही हैं। हंसिका की ये लुक को फैंस बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और फैंस का कहना है कि हंसिका जितनी सिंपल लुक्स में शादी की फेस्टिविटीज़ में आई हैं, ऐसा लग रहा है कि वो सबके साथ रिलेट कर रहे हैं और फैंस उनकी फैशन सेंस को और उनकी इस ड्रेसिंग चॉइस को बहुत पसंद कर रहे हैं कि वो एलैबोरेटली कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ड्रेसेस नहीं पहन रही हैं। जैसे आम लोग, नॉर्मल लोग ड्रेसेस पहनते हैं, वो इसी तरह के ड्रेसेस पहन रही हैं और इसी तरह का रिएक्ट कर रही हैं। और उनकी ये पिक्चर्स और वीडियोस बहुत ही प्यारी लग रही हैं। उनके हस्बैंड उनके साथ में हैं। आपको ये भी बताते चलें कि कल उनकी संगीत फंक्शन है और इसके बाद उनकी शादी का फंक्शन है, जो सब राजस्थान में होने जा रहा है। आपको हंसिका की मेहंदी की लुक और मेहंदी का फंक्शन कैसा लगा, हमें कमेंट्स में बताना ना भूलिएगा।